आज हम जा रहे हैं ढुलकिन वाटरफॉल और ये लोकेशन संबलपुर टाउन से 35 किलोमीटर डिस्टेंस में है। और आप लोगों को एक बात बताना तो मैं भूल ही गया, ये लोकेशन है बडरमा वाइल्ड लाइफ सेंचुरी में। और हाईवे से करीब 6 किलोमीटर अंदर आने के बाद हम लोगों को एक छोटा सा रास्ता मिला और वहां से हम लोगों का ट्रैकिंग स्टार्ट हुआ। और करीब 600 मीटर ट्रैकिंग के बाद फाइनली हम लोग वाटरफॉल के पास पहुंच गए। क्या पता हमें है कहानियां हैं, कहानी में हम। ये वाटरफॉल देखने के बाद मुझे लगा सुंदरता हर जगह छिपी है, बस देखने का नजरिया चाहिए। और ये कह के आज का वीडियो यहीं पे एंड करना।